बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुनीर अहमद। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ओएससी ऑटोज़। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आएगी। आज जो मेरा टॉपिक है वो एक बेहतरीन टॉपिक है न्यू मैकेनिक और न्यू व्यूवर के लिए। अगर उनकी बाइक भी इस जैसा आवाज़ कर रही है तो वो कैसे हल कर सकते हैं। इसका जो आवाज़ है ऐसे महसूस होता है कि जैसे टैमक चेन इसकी आवाज़ कर रही है, लेकिन इसी ने काफ़ी दफ़ा टैमक चेन भी चेंज की है, फिर भी ये जो आवाज़ है बिल्कुल ही ख़त्म नहीं हो रहा। जैसे ही हम मोटरसाइकिल को स्टार्ट करते हैं उस टाइम ये आवाज़ करना शुरू हो जाती है, वो भी हल्की हल्की रेस में जो है वो आवाज़ करती है। और जैसे जैसे आप इसकी रेस बढ़ाते जाएंगे वो आवाज़ भी बढ़ता जाएगा। तो इसका क्या रीज़न है, क्या वजह है, ये डिस्कस हम इसी वीडियो में करेंगे। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहेंगे। कल मेरी गुजारिश है, अगर मेरे इस चैनल पे न्यू व्यूवर आए हैं वो भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जो न्यू मैकेनिक आए हैं वो भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहें, ताकि आप घर आपकी बाइक में भी ये आवाज़ है और इस जैसा आवाज़ है, और आप काफ़ी दफ़ा टाइमिंग चेन भी चेंज कर चुके हैं, उसके बावजूद भी आपकी बाइक जो है वो आवाज़ ख़त्म नहीं कर रही, टाइमिंग चेन का आवाज़ दे रही है। तो आप किस तरह हल कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं मोटरसाइकिल को स्टार्ट करता हूँ, स्टार्ट करके इसका साउंड सुनाऊँगा। तो आप चेक कर सकते हैं ये आवाज़ कैसे कर रही है। तो सबसे पहले मैं इसका जो हेड सिलेंडर है वो खोलता हूँ। हेड सिलेंडर खोलने के लिए आपको ये 10 mm के जो नट है सिलेंसर वाले ये खोलने पड़ेंगे, और ये एक 14 mm का जो नट है सेंटर एक्सल वाला ये खोलना पड़ेगा। उसके बाद आपको ये फ्रंट चपड़ी के जो नट है ये खोलने पड़ेंगे। उसके साथ साथ ये साइड चपड़ी का जो एक्सल है ये खोलना पड़ेगा। उसके बाद आप ये सिलेंडर वाला भी खोलना पड़ेगा, और ये हेड वाला भी खोलना पड़ेगा, और ये रूलर रबड़ भी आप रूलर रबड़ का नट भी खोलना पड़ेगा। तो उसके बाद आपने ये कारपेंटर वाले जो 10 mm के नट खड़े हैं ये खोलने होंगे। तो सबसे पहले मैं ये नट खोल लेता हूँ। नट खोलने के बाद आपको ये सिलेंडर खोल के चेक कराऊंगा कि इसमें क्या मसला है और किस वजह से ये गाड़ी जो है आवाज़ कर रही थी। बस तो सिलेंडर जो है मैंने वो खोल लिया है, आप ये चेक कर सकते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि इसमें क्या मसला था जिस वजह से ये मोटरसाइकिल जो है वो रेस में आवाज़ कर रही थी। तो सबसे पहले मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा ये किस चीज़ का आवाज़ होता है। तो ये सबसे पहले आप चेक कर सकते हैं, इसका सलीब जो है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो गया है, क्योंकि ये पहले गाड़ी जो है वो हीटअप कर जाती थी, गर्म हो रही थी। तो ये चेक करें, इसका सिलेंडर का जो सलीब है वो बिल्कुल दागी हो चुका है। और ये पिस्टन आप चेक कर सकते हैं, ये पिस्टन भी बिल्कुल वैसे तो सही पड़ा है, लेकिन जो टॉप वाली जगह है उस पे इसकी हल्की सी झरी आई हुई है। और ये चेक कर सकते हैं, ये जो आवाज़ अक्सर कर हो रहा था वो ये आवाज़ पिस्टन का था। ये चेक करें, पिस्टन ऊपर से जो है वो हल्का सा डैमेज हो गया है, क्योंकि जब पिस्टन डैमेज होता है हल्का हल्का सा, जिसको ये चेक कर सकते हैं, ये जो पिस्टन है ये 50 नंबर का पिस्टन है। तो अब जो है ये 100 नंबर का लगेगा, और ये पिस्टन जो है वो हल्की रेस देने से ये आवाज़ कर रहा था सिलेंडर के अंदर। तो ये पिस्टन आप चेक कर सकते हैं, ये बिल्कुल ही पिस्टन जो है सिलेंडर के अंदर लूज़ जा रहा है, ये आप चेक कर सकते हैं। और ये स्लीप भी आप चेक कर सकते हैं, स्लीप जो है वो बिल्कुल ही डाउन हो गया है, ये चेक करें। और साथ ही साथ ये मोटरसाइकिल हल्का सा धुआं भी मार रहा था, और ये गाड़ी जो है वो स्टार्टिंग में टक टक का आवाज़ करती थी। ये पिस्टन हल्का सा जो है वो स्लीप के अंदर लूज़ हो गया है, ढीला हो गया है, तो इस वजह से ये मोटरसाइकिल आवाज़ कर रही थी। ये आप चेक करें। अब जो है मैं इसमें जो पिस्टन डालूंगा वो 100 नंबर का डालूंगा, और इसी सिलेंडर को जो है वो बोर करवाऊंगा। अब 50 पे चल रहा है तो अब 100 का करवाऊंगा, ये चेक कर सकते हैं। ये पिस्टन जो है न्यू डालूंगा, ये पिस्टन क्रोन लिफान का पिस्टन है। ये पिस्टन जो है
मैं डालूँगा उस सिलेंडर के अंदर और बोर करवाऊँगा। ये पिस्टन जो है चेंज कर दूँगा 50 नंबर वाला और ये 100 का इसमें लगा दूँगा। अब ये जो है इंजीनियर वर्कशॉप वाले से, जिसको हम खराद वाले कहते हैं, उससे ये बोर करवा के ये फिट करूँगा। और साथ ही साथ आप चेक कर सकते हैं इसके रॉकर जो है वो भी बिल्कुल ही डैमेज हो गए हैं, ये चेक कर सकते हैं। इसके सीटें जो हैं वो डैमेज हो गई हैं और हल्का-हल्का सा ये भी आवाज़ कर रहे थे, ये चेक करें। ये मैं आपको ऑलरेडी दिखा रहा हूँ, तो अगर ये न्यू डालें तो ठीक है, नहीं तो इसको हम पॉलिश करवा लेंगे इसकी सीटें, तो बिल्कुल सही हो जाएँगे। तो ये बिल्कुल ही डाउन हो गए थे, अब मैं ये न्यू नहीं डालूँगा, सिर्फ़ और सिर्फ़ ये मैं पॉलिश करवा कर ही फिट करूँगा रॉकर। और सिलेंडर का जो है वो बोर करवाऊँगा। और ये केम आप चेक कर सकते हैं, केम बिल्कुल ही न्यू है, कुछ टाइम पहले जो है इसी कस्टमर ने केम न्यू डलवाई थी। तो अब केम सही है। और ये पिस्टन जो है मैं न्यू लेके बोर करवा के आया था और ऊपर से इसको जो है मैंने कट लगवा लिए, क्योंकि ये पुराने मॉडल सीडी का पिस्टन था। तो ये मोटरसाइकिल चाइना है, चाइना का जो पिस्टन होता है वो थोड़ा छोटा होता है और सीडी का जो है वो बड़ा होता है, तो इसलिए आगे से मैंने ये पिस्टन कटवा लिया है और सिलेंडर को मैंने बोर करवा लिया है। पुराना पिस्टन ये था, तो अब न्यू पिस्टन और पुराना पिस्टन सेम हो गया है, आगे से मैंने इसको कट लगवाया है। तो ये चेक करें, मैं आपको ऑलरेडी दिखा रहा हूँ। अगर आपकी बाइक में भी ये आवाज़ है, हल्की सी रेस में आवाज़ करता है, तो उसका आपने पिस्टन चेक करना है, क्योंकि जब सिलेंडर स्लिप डाउन हो जाता है उस टाइम पिस्टन जो है हल्की सी रेस में कट कट का आवाज़ करता है। तो अगर आपकी बाइक में भी ये मसला है तो आपने सबसे पहले पिस्टन को चेक करना है। तो अब मैं सबसे पहले मोटरसाइकिल को फिट करता हूँ। मोटरसाइकिल को फिट करके दोबारा आपको इसका साउंड सुनाऊँगा। तो इसके हेड सिलेंडर जो है मैंने फिट कर दिए। अब मैं मोटरसाइकिल स्टार्ट करके आपको आवाज़ चेक कराऊँगा कि आवाज़ कितना के हो गया है, ये चेक कर सकते हैं। मैंने मोटरसाइकिल जो है बिल्कुल ही सेट कर दिया है। सबसे पहले मैं मोटरसाइकिल को स्टार्ट करता हूँ, स्टार्ट करके इसका आपको साउंड सुनाऊँगा, आप इसका साउंड अब आप इस मोटरसाइकिल का साउंड सुन सकते हैं, बिल्कुल ही ओके हो गया है। अब जो ये हल्का-हल्का सा आवाज़ आ रहा है, इसके टेपर जो है वो ढीले हैं, तो इस वजह से ये आवाज़ कर रही है। बाकी इसका इंजन जो है वो बिल्कुल ही आवाज़ सही निकाल रहा है। तो अगर आपकी मोटरसाइकिल में भी ये आवाज़ है और आप काफ़ी दफ़ा टाइमर चेन भी चेंज कर चुके हैं, उसके बावजूद भी आपकी मोटरसाइकिल आवाज़ कर रही है, तो आपने रिंग पिस्टन खोल के इसका पिस्टन जो है वो चेंज करना है और आपकी मोटरसाइकिल का जो साउंड है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसी वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार भी करें। तो इसी वीडियो के साथ ओएसी ऑटोज़ को दीजिए इजाज़त, मिलते रहेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।